हाय फ्रेंड, आज आपके सामने हीरो स्प्लेंडर NSG। तो इसमें अपन वीडियो बनाएंगे हेड टाइमिंग चेन कैसे डाली जाती है। वीडियो चालू करने के पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और अब देख सकते हो टाइमिंग चेन में ये आपके सामने रोलर और उस पंप रबड़ और ये सब गाड़ी में बार बार टाइमिंग चेन की बहुत दिक्कत आ रही थी, साउंड कर रही थी, तो इसके लिए हमने साइलेंट वाली चेन ली है और दोनों रोलर और सब ये आप देख सकते हो आपके सामने टाइमिंग चेन। और ये हमने पुरानी टाइमिंग चेन निकाल चुके हैं। ये देख सकते हो दोनों रोलर पूरे सूख चुके हैं और ये पुरानी टाइमिंग भी निकाल दी। बार बार इसमें दिक्कत आ रही थी टाइमिंग चेन की। और कैम साफ्ट टॉप पे ये आप देख सकते हो। इस चेन को भी हम टॉप पे ले लेंगे। और ये आराम पत्ती भी अभी सही है, एकदम आराम पत्ती कटी नहीं है। ये देख सकते हो नई चेन साइलेंट चेन जो हमने फिट कर रहे हैं NSG। और देख सकते हो ये बड़ा रोलर टाइमिंग चेन का, ये इस साइड से अंदर बिठाया जाएगा। आप देख सकते हो इसको अंदर बिठा रहे हैं और ये अंदर देख सकते हो बिठा चुके हैं अंदर। और ये छोटा रोलर जो आराम पत्ती पे ये आराम से बैठ चुका है, देख सकते हो इसको आप। और ये पत्ती भी आराम से चल रही है। और ये प्लेट पे सोल्यूशन लगा रखा, ऑयल लीकेज नहीं हो इसलिए। और रिंगे भी अंदर दोनों रिंगे छोटी वाली स्क्रू की लगा चुकी है और बड़ी वाली भी नई चेंज करके सोल्यूशन लगा के आपके सामने देख सकते हो। ताकि वो बहुत की बार ऑयल निकलने की इस पर शिकायत होती है। और ये पिस्टन टॉप पे देख सकते हो आप, मैग्नेट लगा के ये आपको दिखाया जाएगा टाइमिंग टॉप। और ये देख सकते हो टॉप पे देख सकते हो मैग्नेट टॉप पे है। और अगर हम टाइमिंग चेन मिला के बताया जाएगा तो कैसे टाइमिंग चेन मिला। और ये निशान है इस पे जो T का निशान है टाइमिंग का, ये सामने उसके बरोबर देख सकते हो आप। और ये देख सकते हो गिर्रे का निशान टॉप पे, सामने हेड पे निशान और बरोबर सामने आपके एक्यूरेट टाइमिंग। और टाइमिंग सही नहीं मिलेगा तो वाल बैंड हो सकते हैं और गाड़ी दिक्कत करेगी बहुत। ये देख सकते हो टॉप पे बरोबर दोनों तरफ T बरोबर एक्यूरेट टाइमिंग। क्लासिक ऑटो गैरेज खांडू कॉलोनी। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइबर कीजिए और फॉलो कीजिए। और ये देख सकते हो आप पुश पंप की स्प्रिंग, ये पुश पंप रोड और इसका रबड़ दोनों अपने चेंज करे हैं। और पुरानी रोड भी ये आपको दिखाई जाएगी, ये पुरानी रोड जो इसका रबड़ भी ख़त्म हो चुका था, कट रहा था ये। और ये नई पुश पंप कोई सी भी गाड़ी में आप टाइमिंग चेन किट डाल दो, उसके साथ में पुश पंप पर रबड़ और रोड दोनों चेंज कर दिया जाए। आप देख सकते हो स्प्रिंग टाइट कर चुके हैं अपन बोल्डर। और ये टाइमिंग एक्यूरेट हीरो स्प्लेंडर NSG। और देख सकते हो आप पूरी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो पसंद आया तो उसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब चैनल कीजिए।